देखो खान वाले को पूछ के देखो हजरत दाऊद बंदगी करमानी की नगरी दे खास तौर ठंडी ठार गोले दिल बहार गोले जायकेदार गोले खालिस चीनी का शक्ल पाक के बर्फ का गोला तैयार करने हैं भाईजान गोले आप खाओ अपने नन्हे मुन्ने बच्चों को लेके दो गोले ठंडे ठार ने दिल बहार ने गर्मी के खिलाफ ने गर्मी का जोर बर्फ के गोले दे नाल तोड़ बल्ले जी बल्ले ठंडे ठार बर्फ के गोले चले आंदे जाओ तो गोले खांदे जाओ मेरा भाई एक बार गोला खाएगा इंशाअल्लाह दोबारा भी आएगा जी भाई